लड़के के सामने अजीवित राजकुमारी को लाया गया, जिसे जीवित करने के बाद लड़का करोड़पति बन सकता था। तभी इसके राजकुमारी को स्पर्श किया और एक विचित्र गोली जिससे जादुई रोशनी बाहर निकल रही थी उसे राजकुमारी को खिलाया। फिर उससे बाद इसने अपने अंदर की मायावी शक्तियों को राजकुमारी के अंदर विद्वान किया, पर राजकुमारी ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। तो अमीर व्यक्ति ने लड़के को बंदी बना लिया। तभी ये भागना चाहा, पर बूढ़े व्यक्ति के पास भी मायावी शक्तियां थी, पर इससे लड़के को कोई फर्क नहीं पड़ा। असल में वो लड़का परमात्मा का स्वरूप है, जो शायद यहाँ किसी को पता नहीं था। तब अचानक से कुछ अनोखी ऊर्जा राजकुमारी को विचलती करने लगी और राजकुमारी को उन शक्तियों ने हवा में उठा लिया। ये अनोखा दृश्य यहाँ खड़े लोगों के लिए अविश्वसनीय था। फिर ये मायावी लड़की लड़के के ऊपर हमला करती है, पर जादुई प्रतिबंध लड़के की मदद कर रही थी और उन शक्तियों ने महिला के ऊपर ही हमला कर दिया।